कोई लोग भूल गए कोडीन सिरप कहां रखा, किसी को नहीं पता, कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं हो रही है। कोडीन सिरप कहां रखा, किसकी जमीन पर रखा, किसके ट्रक इस्तेमाल हो रहे हैं, कौन सा रास्ता यूज हो रहा है, वो ड्राइवर किसको रिपोर्ट करता था, ड्राइवर मैसेज भेजता होगा, ड्राइवर कॉल करता होगा ठेकेदार को, ठेकेदार बताता होगा किसी और को, 4 लेवल होंगे, 5 लेवल होंगे। अरे उसके बाद कोई सिंह निकले कि डोनाल्ड ट्रंप निकले कि भैया शेख गुएरा निकले, जो निकले निकले, चेक तो करो। 20 बच्चे मरे मध्य प्रदेश में, सब लोग यहां जाति निकालने में लगे। और नवल कांत सिन्हा जी गलत नहीं कह रहे हैं, अनुराग भदौरिया आप कब तक जाति का इस्तेमाल करके अपनी आप राजनीतिक रोटियां सेकेंगे? सतीश के सिंह जी कब तक? देखिए, मौत देख ही रहा हूं, जो मौत का सिरप है, हाँ, उसके सौदागरों को के ऊपर बुलडोजर तुरंत चलना चाहिए। ये बुलडोजर की चाबी खोनी नहीं चाहिए। अगर, क्योंकि देखिए योगी जी जाने जाते हैं बहुत अच्छे लॉ एंड ऑर्डर के लिए, बुलडोजर के लिए, और अगर अभी तक बुलडोजर नहीं चला है तो जाहिर सी बात है 27 में चुनाव है, समाजवादी पार्टी वाले ये नस तो दबाएंगे ही। ये समझिए, हमको एक चीज लग रहा है आजकल कि योगी जी कहीं घिर तो नहीं रहे, घेराबंदी तो नहीं उनकी हो रही है। कभी कहते हैं 4 करोड़ वोट कट गए, कभी अब इस पर उनको ये जवाब देना पड़ रहा है। आपको बीजेपी समझ में आ नहीं रहा है ये देखिए क्या रहा है। सतीश दादा, बीजेपी की इंटरनल पॉलिटिक्स पे डिबेट करनी है और सोशल मीडिया के पोस्ट पे डिबेट करना है कि किसकी कहां नौकरी लग गई, कौन कहां था, तो उस पे किसी दिन और कर लेंगे क्योंकि बहुत चल रहा है वो। अभी आप इस पे कोडीन पे मत करिए दादा, आपको करना है कि जैसे उस दिन किसने बोला था मेरी डिबेट में ही, समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता ने, तो कि बाबा की घेराबंदी, और आप ये कह रहे हैं कि बाबा का वोटर अलग और बीजेपी का वोटर अलग। सर उस पर बात कर लेंगे, लेकिन ये नशे का सिर्फ अनुराग भदौरिया, रोहित, ये कोडीन एक नाम है। हम में से कितने लोग बैठे हैं, रत्नाकर त्रिपाठी जी, सतीश के सिंह से एवरीवन ऑन एयर, गरिमा, रोहित तक, फ्रॉम द यंगेस्ट टू द सीनियर मोस्ट ऑन द पैनल, सबको पता है दर्शकों, ये कोई नई चीज नहीं है। ये सिरप का नाम नहीं बता रहा हूं, लेकिन कब सिरप को सस्ता कहूं कि महंगा नशा कहूं, लोग करते आए हैं कब से? 2002-2003 से, जो पहली बार पता चला था। ये पता है ना, ऐसा तो नहीं है, सरकार भी हमारे यहां ही है ना, सरकार कोई मार्च से तो चलती नहीं है, चाहे अब की हो चाहे पहले की हो, चाहे मध्य प्रदेश की हो चाहे राजस्थान की हो, चाहे बिहार की हो चाहे छत्तीसगढ़ की हो, सबको पता है क्या हो रहा है। लोकल थाने में सबको पता होगा क्या हो रहा है, कहां बिकता है, कैसे आता है, कैसे जाता है, कौन से ट्रक में आता है, कौन से ट्रक में जाता है। कुछ संरक्षण तो है, लेट देयर बी नो डाउट अबाउट इट। वो किसका है पता ये लगाना है। उसके बीच में 2 लोगों का नाम लेके सारा कंसंट्रेशन वहां चला जाता है और वो दोनों आपस में उधर टसल चल रहा है। वो बोल रहा है वो बहुत छोटा है, मैं उस पर रिएक्ट नहीं करूंगा। वो बोल रहा है अरे हमने तो यहां पकड़ा था और वहां, अजीब अजीब। मैं देख रहा हूं ये एक अलग ट्रेंड निकल रहा है राकेश जी, आपकी पार्टी के अलग अलग नेता निकल रहे हैं और आप ही की पार्टी में है सारे, ऑन एयर कैमरा में बोलते हैं हमने तो एक ही मर्डर किया है। बृजभूषण शरण सिंह जी अपने इंटरव्यू में ही बोल दे रहे हैं हमने तो एक ही मर्डर किया है। उसके लिए जेल गए थे क्या? किसी ने पूछा क्या हुआ, कैसे हुआ? कुछ नहीं। दैट्स एन अलग, ये एक अलग ट्रेंड है। व्हाट इज दिस? ये क्या हो रहा है? हम 25 में जी रहे हैं। आप मौका दे रहे हैं समाजवादी पार्टी को कि समाजवादी पार्टी लिंक करे इन सारी चीजों को। नहीं तो अगर जायसवाल के घर पे, अगर जायसवाल को आपने दुबई नहीं जाने दिया होता, पहली बात, जैसे गोवा की सरकार ने लूथड़ा ब्रदर्स को नहीं जाने दिया होता, वो 2 दिन लेट थे, आप 2 हफ्ता से ज्यादा लेट हैं। अगर रोक लिया होता त्रिपाठी जी तो आज अनुराग भदौरिया पूछ नहीं रहे होते। अगर ये टाटा जो भी है, अगर ये आलोक सिपाही जो भी है, ये चेक नहीं करा क्या? इसका कुछ गलत नहीं है क्या? इसके यहां बुलडोजर नहीं चलेगा क्या? बात सिर्फ इतनी है, मौका दे रहे हैं आप समाजवादी पार्टी को। बाबा ने आज विधानसभा में बोला है मैं मान के चल रहा हूं 24 नहीं तो 36 घंटे में बुलडोजर दिख जाएगा। बट इजंट दिस टू लेट? हर चीज मुख्यमंत्री क्यों बोले? ये नीचे जो सब है किस लिए हैं? किस लिए हैं? सब रील देख रहे हैं धनंजय सिंह और अभय सिंह की, सब एंटरटेनमेंट कर रहे हैं नीचे वाले सारे। अरे आज इसने इसको बोल दिया, ओह, अरे आज इसने इसको बोल दिया, ओह, अरे इसने बोला वो बड़ा। क्या हो रहा है राकेश जी? हर चीज बाबा को ही बोलनी है क्या? उनको नहीं पता कि ये कौन सिपाही है, कितना कमाता था, क्या है, कैसे आया, कहां था, कौन ट्रक ले जा रहा था? राकेश जी इतना तो आपको भी पता है।
अमिताभ यश के पास पूरी पोथी होगी अभी तक कि किसका कहां कैसे कब कैसे था। एक्शन लेना है त्रिपाठी जी। नहीं बिल्कुल लेंगे, नहीं बिल्कुल ऐसा एक्शन लेंगे। आपको याद होगा विधानसभा के इसी सत्र पे, इसी सदन पे, पटल पे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने कहा था कि माफिया को मिट्टी में मिला देंगे, मिट्टी में मिला करके दिखा दिया। अगर कहा है बुलडोजर चलेगा तो 100% चलेगा, no doubt about it कि कोई शक न करना है। बाबा की बोली पर जो शक करेगा ना, नहीं करना ही नहीं चाहिए। अनुराग भदौरिया को शक है, शक नहीं करना चाहिए। मैं कह रहा हूं अनुराग भदौरिया को डर है, गलतफहमी आ गई ना कि कोई छत्री होने के नाते अपराध करेगा और पकड़ा नहीं जाएगा, तो आज मैं चुनौती दे रहा हूं, बाहर निकल के एक अपराध करके देख ले, एक किसी को कंटाप मार करके देख ले, अभी पता चल जाएगा। आप क्यों कह रहे हैं बावजूद प्लीज आप उकसाइए मत। देखिए आप अनुराग भदौरिया को उकसाइए मत। नहीं आप बार कह रहे हैं, आप उन्हें लाइव टीवी पे उकसा रहे हैं। प्लीज आई एम अगेंस्ट, उकसाइए मत। वो सच में वो नहीं आप हंस रहे हैं अनुराग भदौरिया। देखिए जनता मुझे कहती है अनुराग भदौरिया कुछ भी कर सकते हैं। अनुराग भदौरिया को उकसाइए मत आप, मेरे को डर लगता है। अनुराग भदौरिया को आप उकसाइए मत। अनुराग भदौरिया ने कुछ कर दिया फिर क्या होगा? प्लीज डोंट। कौन जिम्मेदारी लेगा? आप लेंगे? प्लीज डोंट डू दिस। नहीं अरे जानते हैं बाबा, ये जानते हैं बाबा की पुलिस कार्रवाई करेगी। डोंट डू दिस, एवरीवन ऑन इट। लेकिन बात राकेश जी, ये सब मजाक करने की बात अलग है, मैं भी, लेकिन बात बताइए ना, सारा कंसंट्रेशन कहां चल। एक किसी ऐसे आदमी का नाम ले जो थोड़ा कंट्रोवर्शियल हो, बैकग्राउंड हो, राइट लेफ्ट हो, टॉपिक से मुद्दा हट जाता है। मतलब जो उसका जो सेंटर पॉइंट है वो कोडीन सिर्फ नहीं है, धनंजय सिंह बन गया। अरे जब तार जुड़ेगा तब जोड़ो ना। मैंने कहा डोनाल्ड ट्रंप को पकड़ो, पर तार तो जोड़ो। रील बनाने से थोड़ी तार जुड़ता है। अनुराग भदौरिया, आपने तो स्पोर्ट्स शूज में खेती करी, तो क्या देश के सारे किसान स्पोर्ट्स शूज में करने लगे? राहुल गांधी मोजा पहन के उतर गए मखाने के खेत में, तो सारे किसान मखाने के खेत में मोजा पहन के उतर जाए? रील बनाने से नहीं होता भैया, प्रूफ भी तो लाइए। देखिए भारतीय जनता पार्टी को पता नहीं हर बात में छत्री नाम लेना क्यों अच्छा लगता है। अच्छी बात है। नहीं आपने कहा कि आप लेते हैं, ठाकुर नेता हैं, आपने कहा था। मुझे लगता है कि आप छत्रियों का सम्मान करते। अरे मैं छत्री हूं तो डंके की चोट पे कहता बस। कोई डर है क्या किसी का? गलत पार्टी में बस मैं ये कहता हूं, आदमी से। और अखिलेश यादव जी ने भी कहा मैं भी नहीं श्री अखिलेश यादव जी ने बोला मैं भी छत्री हूं। छत्री का मतलब क्या होता है पता है? न्याय दिलाना, अन्याय के खिलाफ आवाज उठाना। आप दिलाइए न्याय उन 20 बच्चों को। कर रहे हैं ना, कुचले मजदूर। अनुराग भदौरिया, आई एम सीरियस, आई एम विद यू। उन 20 बच्चों को न्याय दिलाओ अनुराग भदौरिया। ये देश आपके साथ है, नहीं उनकी सहायता न्याय दिलाओ। तो श्री अखिलेश यादव जी कर रहे हैं। ये धनंजय सिंह से ऑब्सेशन खत्म करो, आदमी की मदद करो, न्याय दिलाओ। जो लोग परेशान उनकी आवाज उठाना को हम अगर यहाँ कब सिर्फ की आवाज उठा रहे तो क्यों उठा रहे हैं? उठाओ, वही तो कह रहा हूँ, कब सिर्फ की आवाज उठाओ। ये धनंजय सिंह ऑब्सेशन बंद करो। बच्चों की सेहत पे असर पड़ता है। जब तार जुड़ेगा तो धनंजय सिंह से पूछो, मध्य प्रदेश चाहे नवाज शरीफ से पूछो। आई डोंट गिव अ डैम। चर्चा होती क्या? इतनी चर्चा नहीं होती। आप ही नाम ले रहे हो बार बार। हम तो कहते हैं कि कार्रवाई ठोक के होनी चाहिए, चाहे शुभम जायसवाल हो, चाहे कोई और व्यक्ति हो जिसमें शामिल हो, और सीबीआई की इंक्वायरी करके ऐसे व्यक्तियों को खोज निकालना चाहिए, सारी कड़ी से कड़ी जोड़नी चाहिए। जैसा आपने बोला, मैं सिर्फ इतना कह रहा हूं, गोदाम था किसकी, रोहित, कौन ड्राइवर, बुलडोजर चलेगा और बाबा ने कहा है जब चलेगा तो चिल्लाना मत। पता चलना चाहिए। अनुराग भदौरिया को कुछ बोलना चाहेंगे आप? क्योंकि ये चिल्लाते बहुत हैं, हमसे भी चिल्लाते बहुत हैं। हाँ, इनको कुछ बता दीजिए, चिल्लाए ना, कुछ दवा दे दीजिए। बोलवा देते हैं। सुनिए, हाँ ऐसा है, कैसा है? हम दुआ भी करते हैं और दवा भी देते हैं।